Good morning, friends. गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, एक और नए दिन की शुरुआत। और सोसाइटी के कुत्तों का कुछ नहीं किया जा सकता। फिर भी कुत्ते से याद आया कि अगर बहुत सारे कुत्ते इकट्ठे हो जाते हैं तो आपको चलना दुश्वार हो जाता है। इतनी मेहनत के बाद तो थोड़ा सा खाना पीना बनता है। तो आज खाएंगे हम आलू और बैगन की सब्जी और थोड़ा सा रायता। स्वादिष्ट, बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। आलू बैगन लहसुन का तड़का, मस्त। चलिए जी, ड्यूटी शुरू। वो कहते हैं ना, अगर सीखने की इच्छा हो तो ज़रूरी नहीं है कि आप सिर्फ इंसानों से ही सीख सकते हैं और या किसी जीवित चीज़ से ही सीख सकते हैं, सजीव चीज़ से ही सीख सकते हैं। आप सामान से भी सीख सकते हैं। तो बहुत ही ज़बरदस्त लर्निंग जो थी मेरी शुरुआती स्कूल टाइम में, वो थी टाइपराइटर। सो टाइपराइटर से बहुत कुछ सीखा मैंने और टाइपराइटर मुझे बहुत एक्साइट करता था। इनफैक्ट 10th के बाद लोग मैथ्स, कॉमर्स या साइंस लेते हैं। इनफैक्ट मैथ कॉमर्स एक ही हो गया, आर्ट्स कॉमर्स या साइंस लेते हैं। और मैंने ली थी वोकेशनल में क्या होता है कि आपको शॉर्ट हैंड टाइपिंग और कंप्यूटर, बिजनेस स्टडीज़ और अकाउंटेंसी अलग से थी, मतलब इट वाज एडिशनल। तो ये इस तरीके के सब्जेक्ट थे मेरे, ऑफिस मैनेजमेंट। तो टाइपराइटर से मैंने बहुत कुछ सीखा। जल्दी से बताता हूँ क्विकली कि टाइपराइटर इतना एक्साइटिंग और इतना लर्निंग देता है आपको कि जब आप टाइपिंग करना शुरू करते हो, सबसे पहले वो बताता है कि आप अपनी फिंगर्स का सही तरीके से इस्तेमाल करके टाइपिंग कैसे सीख सकते हैं। और आप इसको रिलेट करना लाइफ से, इसलिए मैं बता रहा हूँ, लाइफ और टाइपराइटर आपको बहुत कुछ सिखाती है। तो जब आप टाइपिंग करना शुरू करते हो तो आप देखते हो कि यार आवाज़ अच्छी आ रही है, आपके जो फिंगर्स है वो एक एक जगह, बहुत सही जगह पे लग रहे हैं। लेकिन अगर आपने एक दो पैराग्राफ टाइप कर लिए और उसके बाद कुछ गलत टाइप हो जाता है तो टाइपराइटर में तो बॉस, अगर एक गलती हुई तो फिर आपको उसको करेक्शन के लिए जल्दी से मौका भी नहीं मिलता है। तो इसका मतलब गलती की तो उसको ठीक करना पड़ेगा। इसलिए टाइपराइटर में सिखाया जाता है कि आप जल्दी नहीं, एक्यूरेट टाइप करें। तो सबसे पहली लर्निंग वही होती है कि लाइफ में कभी भी जल्दीबाजी ना करें। सबसे पहले एक्यूरेसी पे ध्यान दिया जाए कि एक्यूरेट कैसे बने। गलतियां होंगी, शुरुआत में मुझसे भी बहुत टाइपिंग करते हुए टाइपराइटर के ऊपर मिस्टेक्स हो जाती थी और फिर ग्लू लगाया जाता था, फिर दोबारा बैक किया जाता, फिर टाइप किया जाता था। इसी तरीके से लाइफ में भी गलतियाँ होंगी, धीरे धीरे उसको रिड्यूस करना है, कम करना है और फिर आगे बढ़ते चले जाना है। स्पीड पे बाद में बात करेंगे। जब आप लर्न कर रहे हो तो कोई भी चीज़, चाहे गाड़ी चलाना सीख रहे हो, टाइपराइटर सीख रहे हो, तो सबसे पहले आप बात करते हो एक्यूरेसी की। सो एक्यूरेट बनो, धीरे धीरे अपनी गलतियों से सीखो, फिर उसके बाद आपकी लाइफ और आपकी टाइपिंग स्किल्स बहुत ही परफेक्ट हो जाएंगी। तो बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट करने के लिए अब मेरा वक्त हो गया है ज्ञान सुनने का, क्योंकि ज्ञान सुनना बहुत ज़रूरी है। तो ज्ञान सुनते हैं, मिलते हैं थोड़ी देर में। तो फ्रेंड्स, वक्त हो गया है 10:25, 10:20। ये देखिए, आज सीधा शाम को ही मिल रहा हूँ, इनफैक्ट रात को ही मिल रहा हूँ। और अभी महाराज यहाँ पर गेमिंग की वीडियोस देख रहे हैं। काफ़ी बिजी डे रहा आज, तो कैमरा ऑन करने का मन नहीं था। रास्ते में मोबाइल कॉल पे बात करते आए पूरे रास्ते, ऑफिस से लेके घर पे, तो इसलिए वीडियो कुछ नहीं बनाई। घर आने के बाद फिर दोबारा बातों में इन्वॉल्व हो गया और अब एडिट करके सोने का वक्त हो गया है। तो मिलते हैं आपसे कल। आज के लिए सिर्फ इतना ही। साइनिंग ऑफ, वरिंदर रोशन, गुड बाय।